सो हेलो व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, अभी हम लाइटनिंग ड्रैगन को हैच करने वाले हैं। प्लीज हमारा प्लेस हो गया। जैसे कि मैंने बोला था, हम डबल टच करके छोड़ेंगे। सो गाइस, मैंने मेरे सारे ड्रैगन्स को कर दिया है लेवल 10 पे, सिवाय उन दोनों के, क्योंकि वो ब्रीड हो रहे थे। एक कॉम्पैक्ट, क्योंकि इस कॉम्पैक्ट में हम डायरेक्ट जीतेंगे। स्पूक शोनी इन मिशन। अरे यार, यही चाहिए मुझे। अभी इन सबको मिशन से निकालता हूँ। यार चिंटुकड़ो, मिशन बंद करो। मैंने स्पीड अप भी कर दिया, अब तो मिशन बंद कर दो यार। पूरे इतना सारा एप्पल आ गया भैया, लगता है एप्पल की बरसात हुई है। चलो इसको हटाना है, छोटा ले को। हाँ, ये जागी स्टनिंग ब्रेक। पंच, लीच, ग्रास पंच, विंगर जंप, लावा बबल्स। सो गाइस, अभी देख रहे हैं कैसे यार। पंच, इतनी सी हेल्थी गई, सही है। मैं तो हार, आई कैन से दिस फॉर श्योर। मुझे भाई पहली हार मेरी। लाइटनिंग, प्लीज डोंट से, किसी लाइटनिंग से भी डैमेज नहीं पड़ता। क्या हुआ सर? हाँ, क्योंकि लाइटनिंग एक ऐसी चीज है भाई, उसी से डैमेज पड़ना चाहिए। लाइटनिंग रहना जी। स्कूटर, इतना छोटो सा, अरे इतने छोटे से अटैक ने इसकी जान, बच्चे की जान लो क्या? स्कूटर जी, आपको ओह माय गॉड, मेरी फर्स्ट डिफीट, फर्स्ट विक्ट्री, फर्स्ट डिफीट। ओह माय गॉड, छोड़ा विक्ट्री। Yes. Go to storage. You. जल्दी से। वो आ गया। जल्दी से। नहीं, इसे अगले एपिसोड के लिए बचा कर रखते हैं। सो गाइस, आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।